0.5 वोल्ट डेड। पानी कम है इसमें। ख़त्म है क्या? 0.56 होनी चाहिए 3 2.8 2.8 कम अज़ कम। तो डॉक्टर नसीम है कहाँ? जरूरत नहीं की कभी उनसे पूछने। 5th फ्लोर पे। ठीक है आपने कहा ये मैं उन से फिर मैं मेरी 5 के बाद से आऊँगा मैं उसकी लीव से सब खत्म करूँगा उसके बाद। बस कहानी मुक गई। इसमें कोई टैग लगा देंगे इसकी बैटरी किस तारीख को चेंज हुई है। ऊपर बैक साइड पे इस पे मैं मार्कर नोट कर ले, अभी प्रिंटर फिलहाल लगा टेप दे। से टेप ले आए बाहर से और टेप से फिलहाल कर पेपर पे नोट करने कर दे। ये वाली टेप ले आए पेपर